بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين علماء کرام صدر اجلاس معزز سامعین بزرگان دین نوجوان ساتھیوں دینی ماں اور بہنوں ہم نے آپ حضرات کے سامنے قرآن پاک کی چند آیات تلاوت کی ہیں آج انشاءاللہ انہی آیات کے روشنی میں ہمارے سامنے تقریباً جو ٹائم ہے آدھے گھنٹے یا کچھ کم و بیش اسی میں اس آیت کی وضاحت ہم کرنے کی کوشش کریں گے اور اللہ تعالیٰ نے ان آیات ہمیں کیا پیغام دیا ہے اس کی وضاحت کرنے کی کوشش کریں گے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کے توفیق نصیب فرمائے آج جیسے کہ ابھی ہمارے عزیز شیخ ابو رضوان محمدی کی تقریر سنی اس سے پہلے اور بہت ساری باتیں سنی ہوں گی کہ آج سب سے زیادہ اگر بے قرار بے چین دنیا میں کوئی نظر آتا ہے تو ہمارا مسلمان بھائی بیٹھتا ہے سوچتا ہے نیوز دیکھتا اور پڑھتا اور سنتا ہے تو سب سے زیادہ بے قراری آج مسلمان بے قراری کی زندگی گزار رہا ہے دل کا سکون راحت اطمینان قلب یہ ساری چیزیں آج ہر ذی شعور مسلمانوں کے دلوں سے ختم ہو چکی ہے آج اسی چیز پر ہم کچھ گفتگو آپ کے سامنے رکھتے ہیں رکھنے کے کوشش کریں گے کہ آخر ہمیں قلبی سکون راحت راحت نفس اطمینان ہمیں نصیب کیسے ہوگا تو اس سلسلے میں سب سے پہلے بنیادی چیز یہ یاد رکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لقد اوذیت فی اللہ اس دین کے لیے یعنی دین اسلام اس دین اسلام کے لیے مجھے جتنا ایذا اور تکلیف دی گئی ہم سے پہلے ہمارے ہم سے پہلے آج تک کسی کو یہ ایذا نہیں دی گئی
फिर आपने आगे इरशाद फरमाया हमारे ऊपर ऐसा दौर भी गुजरा हुआ है कि एक एक महीना गुजर जाता था, हमारे पास खाने के कोई जरिया नहीं था, भूखे प्यासे। ये हमारा बिलाल हमारे सामने कहीं कुछ सत्तू या कुछ खाने की चीज़ें बस इसी बगल में दबाया रखता था और मक्के के पहाड़ियों में नंगे पैर हम घूमते रहते थे। मक्के वालों ने ये हमारे साथ ये शुरू किया, लकद उदी तो फिल्ला ही, इस दीन इस्लाम के खातिर मुझे जो ईदा दी गई हमसे पहले किसी को नहीं दी गई। और अगर उस हदीस पर आप गौर कर लें जिसको मुअर्रिखीन मुफस्सिरीन अहले शेर ने नकल किया, अब्दुल्लाह इब्न तारिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मक्के में दो बाजार लगते थे, एक सूक उक्काद और एक सूक दिल मजन्ना। ये बड़ा ही आज के समय फेस्टिवल लगा करता था, ये पूरे अरब के लोग इकट्ठा होते सामान खरीदने के लिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दीन के खातिर ना आपको जिस्मानी सुकून था, राहत थी, ना कल्बी सुकून था, आप न चल सकते थे न फिर सकते थे, पत्थर आप पर मारे जाते थे, रास्ते में कांटे आपके बिछाए जाएं, ये सारी चीजें होती थी। आप तंग आ करके हज के मौसम में मिना, मुज़दलिफा, अरफात जाते, और जब मार्केट लगती थी ये सूक उक्काद और सूक दिल मजन्ना, इन मार्केटों में आप जाया करते थे और बस एक ही गुजारिश करते, अला ऐ अरब के आए हुए लोगो, अला मैं यहमेलूनी, क्या तुम में से कोई हिम्मत वाला है जो हमें अपने साथ ले चले अपने यहां और हमें ठिकाना रहने के दे। अल्लाह अला मैं यहमेलूनी, है कोई मर्द इस मैदान के अंदर, लाखों अरब के लोग मैदान अरफात मैदान मीना मुज़दलिफा में रहा करते थे और चारों रब सारी रात नबी अलैहिस्सलाम घूम घूम करके एक ही अपील करते, अरब के आए हुए लोगों है तुम में से कोई अकलमंद हिम्मत वाला जो हमें अपने यहां लेके चले। फिर यही चीज आप बाजार में जाते थे जो सालाना दो बाजार लगते, अरब के ताजिरों है तुम्हारे दरमियान कोई ऐसा जो हमें अपने यहां लेके चले, कई उबल लेगा कलाम रब्बी फैन कौमी कदमनऊनी अन उबल लेगा कलाम रब्बी, क्यों अल्लाह ने मुझे अपना पैगाम लेके भेजा है और अपनी कौम को हम पहचाना चाहता हूं, लेकिन मेरी पूरी कौम मिल करके हमें अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाने से रोक दिया है, तो हमें अपनी जिम्मेदारी अदा करनी है, कौम की इस्लाह करनी है। अगर तुम में से कोई अपने यहां हमें ले चले ताकि वहां चलकर हम सुकून से रहें और वहां के कौमों को अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाए तो मुझे ये बड़ी खुशी होगी। ये आप एक दो साल नहीं दोस्तों, तकरीबन 13 साल आपने ईजा बर्दाश्त की। सोचिए हमारे पास तो ऐसी कभी मुसीबत अभी नहीं है, 13 साल लगा, सोच इस दीन के लिए हमने आज तक क्या मुसीबत बर्दाश्त की, जरा सोचो तो हमारे ऊपर कौन सी बलाएं आई, इतनी जल्दी हम घबरा जाते हैं, डर जाते हैं। सोचने की जिद, कम से कम 13 साल तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे मारे मारे फिरते रहे। फिर वो हुआ क्या, सहाबी कहते हैं कुफर की हालत में था मैं, मादार मक्के के सालाना बाजार में हर साल अपना सामान लेके जाता था, बेचता था, सामान बेच करके खरीदता और फिर अपने वतन ला करके उसका बिजनेस करता था। एक मर्तबा गया मक्के में, जिंदगी में हमने ऐसा मंजर कभी नहीं देखा था। बाजार में गया, एक खूबसूरत नौजवान, खूबसूरत नौजवान, चेहरे से नूर बरस रहा है,
किसी दुकान पर खड़ा होता है, वो कुछ कहता है, मैं बहुत दूर हूं, ना उसकी आवाज सुनता हूं ना समझता हूं क्या, लेकिन कुछ कह रहा है। दुकान वाला उसकी बात सुनता है, अचानक निगाह पड़ती है एक मुअम्मर इंसान, गोरा चट्टा साफ सुथरा बदबख्त दौड़ा हुआ आता है, ईंट लेता है, पत्थर उठाता है, पत्थर उठा करके उस नौजवान के सर पर जितनी ताकत होती जोर से खींच के मारता है। मेरी चीख निकल गई और वह बंदा पलट करके जवाब नहीं देखा देता, खून बहने की जगह पर अपना हाथ रख लेता है, दबाता, लेकिन इसके बावजूद कोई सुई नहीं घुसाई गई है, पत्थर मारा गया है लहूलुहान जख्म दबाने के बाद। वो शख्स इस दुकान को छोड़ किसी दूसरी दुकान पर जाता, उस दूसरी दुकान वाले से कहता, कुछ बात करता है, मुझे समझ में नहीं आता। जब दूसरी दुकान पर पहुंच के बात करता है तो वो बूढ़ा इंसान फिर पत्थर लेके आगे दूसरा पत्थर मारता है, ला तस्मऊ कलामी, खबरदार इसकी बात को नहीं सुनता। अरे मजलूम इंसान दूसरे जख्म पर हाथ रखता है, लहूलुहान आगे बढ़ जाता है, जहां खड़ा होकर कुछ कहना चाहता है उन आके पत्थर मारता है। मैं नहीं बर्दाश्त कर सका, मैं दुकानदारों के पास गया और कहा कि ये कौन है, ये कौन सा इंसान है, क्या कह रहा है, मार खाता है लेकिन जबान नहीं बंद करता और मारने वाले के जवाब नहीं देता, जख्म पर हाथ रखते आगे बढ़ जाता है। दुकान वाले ने कहा यह मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला है और यह बाजू में रहने वाला सगा चचा अबू लहब है। कहा क्यों मार रहा है, कहा यह नौजवान कहता है अल्लाह ने हमको रसूल बनाया है, हमें अपना पैगाम लेके भेजा है, मेरा पैगाम कबूल करो निजात पाओ पा जाओगे, और ये चचा पत्थर मारता है ताकि हटे, और ये दुकानदारों से ला तो सद्देकु हो फइन्नहु कज़्ज़ाब, खबरदार इसकी बात नहीं मानना, अपने माबूदों को नहीं छोड़ना, झूठा इंसान है। कहते मैंने कुफ्र की हालत में मैंने बाजार में ये मंजर भी देखा, फिर अल्लाह ताला ने नबी को तरक्की दिया, इस्लाम आगे बढ़ा, हमारे कौम और कबीले में आया, मुसलमान होकर के फिर दोबारा रसूलुल्लाह सल्लम से मुलाकात करने के लिए मैंने गया। दोस्तों इसीलिए अल्लाह रसूल ने साथ फरमाया लकद ऊजी तो फिल्लाह, दीन की राह में अल्लाह के लिए हमें जितना सताया गया हमसे पहले किसी को नहीं सताया गया। इसलिए दूसरी हदीस में है मेरे उम्मत के लोगों अगर तुम्हें दुनिया में कभी तकलीफ दी जाए, अब मुसीबत आए, अपनी मुसीबत को में मुब्तला होना तो मेरी मुसीबत को याद कर लोगे तो तुम्हारी सारी मुसीबतें हवा हो जाएंगी। दोस्तों यही आखिरी नबी मोहम्मद सल्लम के ऊपर ये हालात थे। अल्लाह ताला ने कुरान पाक की आयात नाजिल की वलकद नअलमु अन्नक यदीकु सदरुका बिमा यकूलून, ए हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लम हम अच्छी तरह से जानते हैं, यही याद रखो, हम अच्छी तरह से जानते हैं ये जालिम लोग, ये कुफार मक्का आपके खिलाफ क्या क्या बिल पास करते हैं। आई बात समझ में, वलकद नअलमु अन्नक यदीकु सदरुका मा यकूलून, ये क्या कहते हैं, क्या बिल पास करते हैं, क्या धमकियां देते हैं और क्या आपको चैलेंज करते हैं, आपके खिलाफ अपने पावर को इस्तेमाल करके क्या क्या बिल आपके लिए पास किया जाता है, ये सब कुछ कर रहे हैं, रब को गाफिल नहीं समझना। वलकद नअलमु अन्नक यदीकु सदरुका बिमा यकूलून, आपका सीना कितना दुखी होता है, आपका दिल कितना तंग होता है,
आपको कितनी परेशानी होती है, कितना रंज अलम और कितनी टेंशन, कितना परेशानी होती है, कितनी परेशानी होती है, अल्लाह जानता है आप परेशान ना हो। इसके बावजूद अल्लाह ने नहीं कहा कि हम फरिश्तों को भेज करके एक ही दिन में खत्म कर देंगे। आज मुसलमान कहता है मता नसरुल्लाह, अल्लाह की मदद कब आएगी, डेढ़ घंटे के हरम में दुआ हो, आमीन करोड़ों कहने वाले हो, पूरी दुनिया में दुआ हो, लेकिन अल्लाह क्यों नहीं हमारी मदद कर रहा है। थोड़े से चक्कर में हम इतना परेशान हो जाते हैं। अल्लाह नबी क्या में पर परेशान ना हो, आपकी परेशानी हम देख रहे हैं। जिन बातों से आपका दिल तंग हो रहा है हम अच्छी तरह से देख रहे हैं। अभी फिलहाल आप तीन काम करें, यही दोस्तों हमें करना है। क्या ख्याल है, करेंगे? नहीं नहीं करेंगे, रोड पर पत्थर मारेंगे, हाँ हाँ हम नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, न लकद कान लकुम फी रसूल उस्वतुन हसना, क्यामत तक आने वाले हर खुशी में, गमी में, परेशानी में, दोस्ती में, दुश्मनी में, अगर कोई अमन अमान और सुकून की जिंदगी गुजारना चाहता तो अल्लाह क्या फरमाते हैं, हमारे नबी के सीरत और उसवे को अपना लो। तीन अमल करो। नंबर एक, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका। नंबर दो, वकुम मिनस साजिदीन। नंबर तीन, वाबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन। ये तीनों चीजें हैं और बड़ी आसानी से करना चाहे तो कर लें, लेकिन शैतान हमको करने नहीं देता, शैतान हमें करने नहीं देता। वलकद नअलम, वो तीनों चीजें, नंबर एक फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका, अभी फिलहाल आप अपने रब की हम्द व सना खूब करते रहें। अल्लाह अकबर। उधर आप दिल सुन सुन करके कुफारे मक्का का बिल पास होता है रोजाना, नए नए बिल, नई नई करारदाद पास, नए नए कानून आ रहे हैं, और सूरत बनी इसराइल की याद को देखो तो निकालने का मुल्क बदर करने की भी धमकी दी जा रही है, आपको मुल्क बदर कर देंगे आप अगर हमारे दीन को, हमारे धर्म को, हमारे मजहब को, हमारे कानून और हमारे बिल को पास नहीं करे, कबूल नहीं करेंगे तो हम आपको मदीने से, मक्के से निकाल भगाएंगे, आपको हमारे मुल्क मक्के में रहने की कोई इजाजत नहीं। अल्लाह अकबर। इस कदर आपको तकलीफ पहुंचाई, अल्लाह फरमाते वलौला अन सब्बतनाका, ए नबी उस मौके पर अगर हम आपके दिल को मजबूत ना कर देते तो मुमकिन है कि आप भी परेशान होकर इनको कुछ लो और कुछ दो के साथ समझौता कर लेते, जैसे मक्के वालों ने यानी पेशकश की। अल्लाह फरमाते नहीं, हमने आपको तौहीद पर, अकीदे पर, मजहब इस्लाम पर मजबूत रखा। बहरहाल पहली चीज है दोस्तों, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका। आप फिर वही याद रखिएगा, परेशानी इतनी है और अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, जरा सब्र करें, टेंशन लेने की बजाय खूब अल्लाह ताला की हम दो सना करें। और हमारा जो सिला नौजवान क्या कहता है, अरे रोजे नमाज से कब तक, आज तक क्या अल्लाह ने मदद किया, अब ये इस पर अमल करने, आज कुछ और करने का वक्त आया हुआ है, कुछ और करते करते आज तक कोई मसला हल ही नहीं हुआ, मर्द बढ़ता गया जूं जूं दवा की, कोई मसला हल नहीं, बल्कि हर आने वाला दिन मुश्किल ही हुआ। क्यों? हमने नबी की सीरत, नबी का किरदार, किताब व सुन्नत की तालीमात के अलावा हमने अपने मसाइल को किसी और रास्ते से हल करने के लिए सोचना शुरू कर दिया। दोस्तों फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका, आप अपने रब की हम्द सना करें और खूब कसरत से अल्लाह ताला का जिक्र करें। टाइम नहीं, वजाहत की बस इतने ही पर इक्तफा करते हैं। पहला नुक्ता, खूब कसरत से अल्लाह ताला का जिक्र करें। अब यहां थोड़ी सी बात सुन ली, अल्लाह ताला ने दीनी दुनियावी, सियासी माशी,
सारे मसाइल में कामयाबी का एक रास्ता रखा है, क्या? खूब कसरत से अल्लाह ताला का जिक्र करना। क्या ख्याल है, इस दुनिया का फिरौन जिसने आपको अनारा, अपने आप को अनारा बकुमुल आला कहता था, ये वो फिरौन जिसने सबसे पहले वजाना आना शिया तबकाती निदाम, ये असली बाशिंदा है, ये बाहर का आया हुआ है, और बाहर कमाया था 1000 पहले से आए हुए थे, लेकिन फिरौन को अब समझ में आए बाहर के आए हुए इनके लिए एनआरसी होना चाहिए। फिरौन ने ये सोचा था, वजाना आना शिया तबकाती निदाम, असली और नकली, असल बाशिंदे कौन है और गैर बाहर के आए हुए कौन लोग हैं, ये सबसे पहले बिल पास किया और कहा मुल्क से इस कौम मुसलमान को बेदखल करेंगे, इसको कत्ल करेंगे, लड़कों को कत्ल करेंगे, लड़कियों को बाकी रखेंगे और इन मुसलमानों को मार भगाएंगे। अल्लाह फरमाता है ये उसका प्लान था, किसका? फिरौन का। और मेरा प्लान क्या था? वना जालहुम अइम्मता, हम इनको पेशवाई देंगे और हम इनको वारिस बनाएंगे इस मुल्क मिस्र का। मूसा अलैहि सलाम इतने बड़े जालिम बादशाह जो अपने आप को आना रब कुमुल आला कहता था, जब मूसा और हारून को अलैहिस्सलाम को इसके दरबार में तौहीद का पैगाम लेकर के भेजा, तो सिर्फ मूसा के पास एक सोटा था, सोटा जानते हैं ना, ये रखा हुआ है, जब जुमे के दिन डंडा, वो भी लाठी नहीं थी, ना पिस्तौल, ना रिवाल्वर, ना मिसाइल, ना बर्छा और कुछ नहीं, बकरी चराने वाला एक डंडा था, और बकरी चराने वाला बड़ा डंडा है, क्यों? गुस्से में मार देगा तो बकरी मर जाएगी, इसलिए डंडा जरा हल्का फुल्का रखता है। एक तरफ मूसा के पास एक डंडा है बकरी चराने वाला, फिरौन के पास फौज है, बाहरी फौज है, बर्री फौज है, उस वक्त के सारे टेक्नोलॉजी उसके मुताबिक उसके पास असलहा है, दरबार उसका है, बॉडीगार्ड उसके हैं, मुल्क उसका है, ऑफिस उसका है, फौज उसकी है। मूसा ने एक डंडा ले गए, अल्लाह ने फरमाया जाओ, तो मूसा इस्लाम कहते हैं अल्लाह ताला मुझे डर है कहीं जालिम कत्ल ना कर दे हमको, कहीं ऐसा ना हो वापस आने की, ना क्यों? वाला हम ज़म्बुन अलैया, मेरे एक थप्पड़ से उनका एक आदमी मर गया है और उसने बिल पास कर दिया कि मूसा को पकड़ो कत्ल कर डालो। क्यों हमारे आदमी को कत्ल कर डाला? एक मुसलमान मूसा हमारे आदमी को कत्ल कर डाला, यानी मूसा के जान की कदर नहीं थी, अपने रियाया के खून की कदर थी। अल्लाह अकबर, क्या हुआ मेरे भाइयों? अल्लाह अकबर, बड़ा अजीब सा, अल्लाह ने फरमाया जाओ इधाब अंतवा खू कभी आ जाती वला तनिया फीद करी, मूसा हारून जाओ, तुम जाओ, लेकिन एक काम करना, फिरौन के दरबार में मेरा जिक्र दोनों भाई खूब कसरत से करना। अल्लाह ने कहा सोटा घुमा के मार देना कम वक्त को, हाँ वो तो वैसे बैठा है कुर्सी पर, बॉडी गार्ड है, मारना क्या ख्याल है? नहीं, मारने से काम और खराब होता। अल्लाह ने क्या कहा? वरा तनिया भी दिखरी, जाओ दोनों भाई मिल के खूब कसरत से हमारा जिक्र करना, फिर फिरौन की ताकत की परवाह नहीं करना। क्यों? दोनों भाई मिल के मुझे याद करते रहोगे तो फद कुरूनी अदकुरकुम, तुम मेरा जिक्र करोगे तो हमारी पूरी कुवत, हमारी पूरी नुसरत और मदद तुम खाली हाथ दोनों भाइयों के साथ होगी। अल्लाहु अकबर। अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह अनफाल के अंदर फरमाया फैदा रकी तुम फैतन फसवतु वदकुरुल्लाह कसीर लअल्लकुम तुफ्लिहून, ए ईमान वालो जब तुम्हारी मुठभेड़ दुश्मनों से हो जाए, उनके असले, उनकी कुवत, उनकी ताकत की परवाह न करना, फैदा रकी तुम फैतन फदकुरुल्लाह कसीरा, जब मुला मुठभेड़ हो दुश्मनों से तो खबरदार में कसरत से मुझको याद रखना, भूलना नहीं। अहले इल्म कहती है मैदान जंग हो
तलवारें चल रही हो, मुकाबला हो रहा हो, ऐसे मौके पर अल्लाह ताला सिर्फ जिक्र का हुक्म नहीं देते, फदकुरुल्लाह कसीरन, खूब कसरत से मेरा जिक्र करते रहना। क्यों? लअल्लकुम तुफलिहून, ताकि मेरे जिक्र की बरकत से तुम्हें अल्लाह कामयाब कर दे, मैदान तुम्हारे हाथों में आ जाए। आज हम कितना याद कर, दुश्मन तो जाने दे, बिस्तर पर लेटने के बाद भी फिल्म ही या न्यूज मोबाइल ही में हम मजबूर रहते, सोने की दुआ भी नहीं पड़ता मुसलमान। अल्लाह ताला को इतना भूला हुआ है, मोबाइल लेके जाता है हमाम के अंदर, कदा है वहां भी रखे रहता है। मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम, टेलीफोन किया, घंटी उठाए, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम, उसने कहा गुड मॉर्निंग। फिर मैंने तीसरी मरतबा अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, तीन मरतबा सलाम किया, तीनों मरतबा गुड मॉर्निंग। मैंने कहा क्या बात है? कहा जब मैं असल में कदाए हाजत में था, सलाम देना नाजायज है, तो मैं गुड इंग्लिश में सलाम का जवाब देता। हमारा तो ये है, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु वहया, सोने का वक्त दुआ याद नहीं। हम्माम में दाखिल होते हुए कौन सी दुआ, कितने लोगों को दुआ याद है? फज़कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ्लिहून, दुश्मनों के मुकाबले मैदान जंग में खूब कसरत से अल्लाह ताला का जिक्र करते रहो, ताकि तुम्हें कामयाबी। और ये भी याद रखना, कामयाबी का जिक्र इलाही की सबसे बड़ी शक्ल अल्लाह ने नमाज रखी है, अकीमिस सलाता, बोलो अकीमिस सलाता, नमाज पढ़ना, मेरे में पढ़ना मेरी याद के लिए, मेरा जिक्र करो पूरी नमाज अल्लाह अकबर से लेकर के अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह तक, देख लो पूरी नमाज जिक्र इलाही पर मुश्तमिल है। इसी तरह से जुमे के खुतबे को अल्लाह ने फरमाया, बहुत बड़ा जिक्र है, इदा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअति फसाउ इला जिक्रिल्लाह, आज खुतबा शुरू होगा तो सिर्फ बूढ़े चंद होंगे आगे, अब अजान के बाद होश आता है कि आज जुमे के दिन है, जुमा पढ़ने के लिए जाना है। हम अल्लाह ताला का कितना जिक्र कर रहे हैं। ये सारे साथी बैठे हुए हैं, अपने अपने घर का जायजा लें, रमजान में कुरान की तिलावत की होगी, फिर उसके बाद से आज तक अल्लाह ताला की किताब नहीं खुली होगी। जो कौम अल्लाह के जिक्र से इतना गाफिल हो, अल्लाह की किताब को छोड़ दे, जिक्र अस्कार को छोड़ दे, दुआएं करना छोड़ दे, अल्लाह ताला के जिक्र से गाफिल हो, तो याद रखो वमन आरदा अन ज़िक्री फइन्न लहू मईशतन ज़नका वनहशरहू यौमल क़ियामति अमा, जो भी हमारे याद से गफिलत करेगा, एराज करेगा, अल्लाह फरमाते हैं कमर और हशर से पहले दुनिया ही की जिंदगी हम उसके ऊपर तंग कर देंगे, बड़ी मुश्किल की जिंदगी हो जाएगी। आज मुसलमान जरा सोचे कि हमें करना क्या है। दोस्तों हमारा ज़िक्रुल्लाह अकबर, लोगों अल्लाह ताला का जिक्र करो, फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम, मुझे याद करो हम तुम्हें याद रखेंगे। आप जरा बताइए जुमे के दिन जुमा की नमाज पढ़ी, अल्लाह क्या फरमाते हैं, फ़ैदा कुदियति सलातु फ़ंतशिरू फिल अर्द वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह, नमाज जुमा पढ़ करके फैल जाओ और फ़ज़लुल्लाह तलाशो। यहां रोजे नमाज का तज़किरा नहीं है, भाई इत्तेफाक उलमा, फैदा कुदियति सलात फंतशिरू फिल अर्द वब्तगू मिन फज़लिल्लाह वज़्कुरुल्लाह, क्या है? हम तो क्रिकेट मैच देखने जाएंगे, कितना मुकद्दस दिन था। अल्लाह फरमाते अगर अपने बिजनेस, अपने तिजारत, अपने कारोबार, अपनी आमदनी में बरकत तुम चाहते हो, तो जुमे के बाद जब जाओ फ़ज़कुरुल्लाह कसीरन, खूब ज्यादा से ज्यादा अल्लाह को याद करते रहो, ताकि तुम्हारे बिजनेस कारोबार में अल्लाह ताला बरकत अता करे, कामयाब हो जाओ। कदम कदम पर अल्लाह ताला का जिक्र, बहरहाल पहली चीज। दूसरी चीज दोस्तों, अल्लाह ने फरमाया वकुम मिनश्शाजिदीन,
ये जिक्र इलाही में तौबा है, इस्तिगफार है, जिक्र अस्कार है, तिलावत कुरान है, सारी चीजें। बस इतना याद रखिए, जुमरा याद रखें, अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, आज जो कहते हैं इतनी दुआएं करते हैं अल्लाह कबूल क्यों नहीं करता, एक हदीस अल्लाह रसूल ने इरशाद फरमाया, सलासतुन ला तुरद्दु दावतुहुम, तीन किस्म के आदमी है जिनकी दुआ को अल्लाह कभी रद्द ही नहीं करता, हमेशा उनकी दुआ को कबूल करता है। नंबर एक, अज़्ज़ाकिरून अल्लाह कसीरन, खूब ज्यादा से ज्यादा कसरत से अल्लाह ताला का जिक्र करने वाला, हर हाल में जो अल्लाह ताला का जिक्र करता है और जब वो दुआ मांगता है तो अल्लाह ताला उसकी दुआ कबूल करते हैं। और बाद रवायतों से पता चला फरिश्ते जो हैं अल्लाह ताला से शिफात करते हैं, अल्लाह फला बंदा तेरा जिक्र करने वाला हमेशा, वो आज अपनी मुसीबत में आपसे दुआ कर रहा है, अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल कर ले। जिसकी दुआ की कबूलियत के शहवात फरिश्ते कर रहे हो, दुनिया में उसका कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता, बाले बेका नहीं कर सकता। आज मुसलमान अल्लाह ताला को बोला है, नसुल्लाह फनसिया, इस कौम ने अल्लाह को भुलाया तो अल्लाह ने इसको भुला दिया। अल्लाह को भुला देने का मतलब यह है कि अल्लाह ताला ने हमको नतीजा है वो हम भुला देते हैं। नंबर दो, अल्लाह रसूल ने इरशाद फरमाया, जो इंसान कसरत से दुआ करता है, जिक्र करता है, अल्लाह ताला उसको कभी अजाब में मुब्तला नहीं करते। तो दोस्तों जरा जिक्र करो। नंबर दो मेरे भाइयों, दूसरी चीज वकुम मिनस साजिदीन, तीन चीजें हैं ना करने की, नंबर एक जिक्र और दूसरी वकुम मिनस साजिदीन, आप कसरत से सजदा करने वाले बन जाएं। क्या बन जाएं? सजदा यानी नमाज पढ़ने वाले। और आज नमाज मस्जिद आबाद करने के लिए तैयार नहीं, 5% मुसलमान नमाज पढ़ता है। जब 5% नमाज पढ़ेगा, 95% मुसलमान बेनमाजी हो जाएगा। तो जरा बताएं, इस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह, मदद क्या सब्र से बड़ा जरिया तो अल्लाह ने नमाज रखा है, नमाज ही नहीं पढ़ता तो रोड पर आने से अल्लाह कभी मदद नहीं करेगा, मस्जिद में आने पर अल्लाह ताला मदद करेगा। इस्तईनु मूसा अलैहिस्सलाम के पास मुसलमान आए और कहा, मूसा फिरौन ने तो इंतहा कर दिया है, बहुत तरफ तंग कर रखा है, अब तो मस्जिदें भी महफूज नहीं, नमाज पढ़ने पर भी पाबंदी लगा। सूरे आराफ और सूरे यूनुस की आए, अल्लाह ताला अपने, या मूसा अब तो फिरौन ने सब कुछ हमारा छीन लिया है। मूसा ने कहा, अल्लाह ताला दो, अल्लाह ताला से दुआ करें अल्लाह मुसीबत को दूर कर दे। मूसा कलीमुल्लाह ने दुआ किया, अल्लाह अब मेरे मुसलमान उम्मती बहुत परेशान है, वाउहैना इला मूसा वाखी अंतवाल कौमिकुमा बिमिस्र बुयूता वजअलू बुयूतकुम क़िबला वाकीमुस्सला वबश्शिरिल मोमिनीन, ए मूसा आपकी कौम अब तंग आ गई है फिरौन से और चाहती है कि मैं फिरौन की हिलाक करूँ और तुम मुसलमानों की मदद करूँ। ठीक है, मदद करूँगा, पहले जितने मुस्लिम मोहल्ले हैं हर मुस्लिम मोहल्ले में मस्जिद बनाएं और बाकायदा बाजमात नमाज अदा शुरू करें। फिरौन के जुल्म से बचने के लिए, फिरौन से नजात पाने के लिए अल्लाह ताला मुसलमान मूसा को हुक्म दे, पहले मस्जिदें तामीर करें और नमाज पढ़ना शुरू करें। और मस्जिदें हम तामीर कर ली, मस्जिद तो बना ली, पर भर में ईमा की हरारत वालों ने मन अपना पुराना पापी है, बरसों नमाजी बन न सका। जब हमारी हालत यह है, वहां फिरौन के मुकाबले में जब मूसा अलैहिस्सलाम मदद की दुआ मांगते हैं, अल्लाह फरमाते हैं मस्जिद तामीर करो, बाजमात नमाज का निजाम कायम करो। और हम मस्जिद तामीर करके नमाज पढ़ने के लिए, मस्जिद आबाद करने के लिए तैयार नहीं है। आओ नमाज पढ़ करके देखो अल्लाह ताला कैसी मदद करता है। बहरहाल अल्लाह ने फरमाया, कद उजीबत दावतुकुमा, मूसा अब तुम्हारी और तुम्हारे भाई की दुआ कबूल कर लिया, बस इंतजार करो जरा सा कि अब फिरौन कहां हशर क्या करते हैं।
और जो हशर अल्लाह ने किया फिरौन का आप लोगों को मालूम है। उधर हम कहना नहीं चाहते, मूसा के फिरौन से नजात मिलनी है तो नमाज की पाबंदी का हुक्म दिया जाए, और आज के फराइना से नमाज मिले नजात चाहता है तो मुसलमान सिर्फ शोर मचा करके नजात लेना चाहता है, अजान सुन करके मस्जिद में आने के लिए तैयार नहीं है। वकुम मेरा साजिदीन, नमाजी बन जाओ तुम। तीसरी चीज दोस्तों, टाइम खत्म है। तीसरी चीज यानी तीसरा अमल, पहला अमल याद है कि भूल गए? मोबाइल में गेम खेलना, गेम खेलना, न्यूज देखना, और फिर ऐसे थे करके दूधर बाहर फेंकना। अरे अल्लाह के बंदो, क्या मिला आज तक? माँ से जुदा, बाप से जुदा, बीवी नाराज, बच्चे बेतरबियत याफ्ता, क्यों? एक मोबाइल ने इतना अपने अंदर बिजी कर लिया कि सारी दुनिया इंसान भूल गया। कसरत से जिक्र नंबर दो, वकुम मेहनत साज नंबर तीन, वाबुद रब्बक हत्ता यातियकल यकीन। ए नबी, आज तक जैसे इबादत कर रहे हैं मरते दम तक ऐसे ही आप इबादत इलाही पर जमे रहे। सिर्फ रमजान में इबादत करके 11 महीने की छुट्टी नहीं कर लेना, ऐसा ना हो यहूदियों पर अल्लाह ताला की लानत। क्यों? यहूदी सिर्फ सनीचर को इबादत, मूसा का पैरवी अल्लाह की इबादत करता है, हफ्ते भर अपने पेट की बेपूजा, झूठ फरेब सब कुछ, और सनीचर को टोपी लगाया, कहाँ गया नमाज अल्लाह अपनी अल्लाह की इबादत के लिए। ईसाई जो है वो हफ्ते में एक दिन संडे को अल्लाह को याद करता है, और मुसलमान उससे आगे बढ़ा, इसने फराइडे को मुंतखब कर लिया। अगले जुमे को अब आएंगे वो नजर, उससे पहले मस्जिद के बाद उसे गुजर जाएंगे। जरा सोचो, लततबउन सनन मन कान कबलकुम, तुम भी वही कुछ करोगे जो यहूद नसारा ने किया है। हमने जब सब कुछ वही किया, फबिमा नक़्दहिम मीसाकहुम लअन्नाहुम वजअलना कुलूबहुम कासिया, इन्होंने जो है जब हरकतें की हवादे को तोड़ा तो हमने इनके ऊपर लानत का दरवाजा और अदाब का दरवाजा खोल दिया, और आज तक यहूद नसारा से अल्लाह ताला के अदाब का दरवाजा बंद नहीं हुआ। अल्लाह के नबी ने फरमाया, तुम भी उन्हीं का तरीका अपनाओगे, हमने भी उन्हीं का तरीका अपनाया, तो आज डंडे ही पड़ते हैं और बढ़ता ही जा रहा है मामला, कोई चीज कम होने के लिए तैयार नहीं। क्यों? हमने असल में दीन को छोड़ा, नमाज को छोड़ा। वकुम मेरे साथ वाबुद रब्बक हत्ता याती अकल यकीन। और तीसरी चीज इस्तकामत। क्या चीज है दोस्तों? इस्तकामत, खूब दीन पर डटे रहें, किताब सुन्नत पर डटे रहें, अल्लाह के इबादत और इताअत पर डटे रहें। इंशाअल्लाह जब ये तीन चीजें हमने कर लिया तो अल्लाह ने फरमाया, नबी अभी ये तीन चीजें करें बल्कि इन सारे मक्के की फिरौन को हमारे ऊपर छोड़ दें, आप कोई टेंशन ना लें, पहले ये करने की चीज करें, बाकी हम खुद उनसे निपट लेंगे। नतीजा ये निकला, ना अबू लहब रहा, ना अबू जहल रहा, ना मक्के की बुत परस्ती रही, ना कुफार और मुशरिक रहे। इदा जा नसरुल्लाह वल फतह वरअयतन नास यदखुलून फी दीनिल्लाह अफवाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिरहु इन्नहु काना तव्वाबा। आज नाम निशान जो शाम को मिटाना चाहते थे, अबू बकर उमर को खत्म करना चाहते थे, आज वो सारे मिट गए नेस्त नाबूद, उनका कोई नाम लेवा बाकी नहीं। लेकिन अबू बकर उमर के जानशीन और नबी सल्लम के साथी, उनकी नस्ल ये ईमान वालों की आज तक बाकी है, और इंशाल्लाह कयामत की सुबह तक दुनिया में कायम रहेगी। ना इनको कभी कोई मिटा सका है, ना कभी मिटा सकेगा, बशर्ते कि भाइयों मुसलमान बन जाएं, हमारे अंदर ईमान आए, इकामत शरह करें, जिक्र इलाही करें, तौबा इस्तिगफार करें, और अतीउल्लाह व अतीउर रसूल के पैकर बन जाए कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां क्या चीज है लौह कलम तेरे हैं, सारी दुनिया हमारे लिए है, बस हमें मोमिन बनने की जरूरत है। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए। अकूल कौली हादा व अस्तगफिरुल्लाह मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह।